गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। मैं आशुतोष अपने यूट्यूब चैनल इनोवेटिव आशुतोष पर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। बच्चों, पिछली कक्षा में हमने सीखा कि 10 स्टेप में बच्चों की इंग्लिश रीडिंग स्किल को कैसे बेहतर करें, कैसे बढ़िया करें, बच्चे को कैसे इंग्लिश पढ़ना सिखाएं। ये खास करके जनरल बच्चों के लिए था, कॉन्वेंट के बच्चों के लिए नहीं। हालांकि कॉन्वेंट के बच्चे भी उसी प्रोसेस से सीखते हैं क्योंकि प्रोसेस बराबर होता है। ठीक है, सभी बच्चों में प्रोसेस जो है वो बराबर होता है। तो चलिए आज हम लोग जानते हैं कि जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट हैं, इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स के जो लेटर्स हैं उनके फोनिक साउंड क्या आते हैं। हमने आपको पिछले वीडियो में कुछ एक जो अक्षर हैं उनके फोनिक साउंड बताए थे। आज चलिए A to Z जो हैं उनके हम आपको फोनिक साउंड सिखाते हैं। तो शुरुआत करते हैं A से, ठीक है। तो मान लीजिए हमने लिखा A, तो इसकी साउंड आएगी ए, ठीक है, ए की तरह। क्यों? क्योंकि इससे बनता है एप्पल। देखिए लिखता हूँ एप्पल। हमने लिखा बी, इससे साउंड आती है ब की साउंड। क्यों? क्योंकि इससे बनता है बॉल। अब चलते हैं सी, सी की साउंड आती है क की। क्यों? क्योंकि इससे बनती है कैट। डी, डी की साउंड फोनिक साउंड होती है ड। क्यों? क्योंकि इससे बनती है अक्षर, जो शब्द बनता है उससे बनता है डॉग। अब आगे देखें ई, ये ई की साउंड, इसकी साउंड आती है ए, क्योंकि इससे बनता है एग। ठीक है। अब यह है एफ, इसकी साउंड आती है फ की। क्यों? क्योंकि एफ से बनता है फ्रॉग। इसके आगे है जी, जी की साउंड आती है क, क्योंकि जी से बनता है गुड। जी से बनती है गुड, या फिर जी से बनता है ग्रेप्स। अगला है लेटर एच, इसकी साउंड आती है ह। क्यों? क्योंकि इससे बनती है, जो वर्ड बनता है वो होता है हेन। एच से हेन, ये जो पहला अक्षर है इससे अ की साउंड आती है। जी, ये जो पहला अक्षर है उससे ग का साउंड आता है। अगला है आई, आई, इसकी साउंड आती है ई। क्यों? क्योंकि इससे बनता है इंक। आई से साउंड आती है ई, इससे बनता है इंक। जे, जे से साउंड आता है ज, और ज से बनता है जग। और भी शब्द बनेंगे, लेकिन यहाँ ये जो आय है वो से साउंड आती है ई की, और जो जे है उससे साउंड आती है ज की। अगला है के से साउंड आती है क की। क्यों? क्योंकि केफा होता है काइट, काइट। अगला अक्षर है एल, एल से साउंड आती है ल की। क्यों? क्योंकि इससे बनता है लायन। क्यों? क्योंकि इससे बनता है लायन, या फिर इससे हो सकता है
लेमन। तो जो पहला अक्षर है उससे ल का साउंड आता है। यहाँ काइट में जो पहला अक्षर है उससे क का साउंड आता है। आगे है एम। एम की साउंड आती है म। क्यों? क्योंकि एम से होता है मैट, एम से होता है मैन, है ना। तो ये जो पहला अक्षर एम है, पहला अक्षर एम है उससे म का साउंड आता है। आगे देखें, एन। एन की साउंड आती है न की। एन से साउंड आती है न की। क्यों? क्योंकि एन से बनता है नोज। क्यों? क्योंकि एन से बनता है नेस्ट। क्योंकि एन से बनता है नेल। तो एन से न की साउंड आती है। इसके बाद ओ। ओ, इससे साउंड आती है ओ की। इससे साउंड आती है ओ की। क्यों? क्योंकि इससे बनता है ऑरेंज। इससे बनता है ऑरेंज। या फिर और भी हो सकते हैं। इससे आपका बनता है ऑक्स। तो देखें, पहला जो अक्षर है उससे ऑक्स, ओ की साउंड आ रही है। ठीक है। अगला अक्षर है पी। पी की साउंड आती है प। क्यों? क्योंकि पी से होता है पैरट। पी से होता है पैरट। ये जो पहला अक्षर है पैरट का, पी, उससे साउंड आ रहा है पैरट, प प। इससे होता है पंपकिन, है ना। हाँ, इसी से होता है प्लम। तो पहला जो अक्षर है पी, उससे साउंड आ रहा है प प। आगे है क्यू। इससे साउंड आती है क्व। क्यों? क्योंकि इससे बनता है क्वीन, क्व, क्वीन। उसके बाद है आ। इससे साउंड आता है र की साउंड। क्यों? क्योंकि इससे बनेगा रैट। आर र रैट, आर र रैट, आर र रैट। ठीक है। या फिर रैबिट, आ र रैबिट, आ र रैबिट। ठीक है। आगे देखें, ये है एस। एस से साउंड आती है स की। क्यों? क्योंकि इससे बनता है सन। एस स सन, एस स सन। इसी से बनता है सन, एस स सन, है ना। एस स सन, एस स सन, एस स सन, एस स सन। तो ये जो पहला अक्षर है एस, उससे साउंड आ रही है स स स। उसके बाद देखें, अगला अक्षर है टी। टी, उससे साउंड आती है ट की। क्यों? क्योंकि इससे होता है टाइगर। टी ट टाइगर, टी ट टाइगर, है ना। टी से होता है टो। टी से बनेगा टोमेटो। टी से बनेगा थंब, है ना। तो टी में आगे फिर लग गया एच, इसलिए वहाँ था हो गया, नहीं तो सिर्फ अकेला रहता तो टी, तो साउंड आता ट। जैसे टंग, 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 टी फॉर टंग, TONGUE, टंग। अगला लेटर है यू। यू से जनरली साउंड आएगी अ।
यू से जनरली क्या साउंड आएगी? अ। क्यों? क्योंकि अ से बनता है अम्ब्रेला। यू अ अम्ब्रेला, यू अ अम्ब्रेला, है ना। उसी तरह यदि यू है और आपने यहाँ लिखा है यू पी, तो अब बच्चा यू से अ पढ़ेगा और पी फॉर प पढ़ेगा। ये देखें, यू से साउंड आ रही है अ की और पी से साउंड आ रही है प, तो क्या बच्चा पढ़ेगा? अप, है ना। अगला लेटर है वी। अगला लेटर है वी। वी फॉर व। वी से कौन सी साउंड आती है? व, और उससे बनेगा वायलिन। वी व वायलिन, वी व वायलिन, वी व वायलिन। ठीक है, आगे देखते हैं। अगला है डब्ल्यू। डब्ल्यू, इसकी साउंड आती है व। इसकी साउंड आती है व। व, वी की साउंड थी व और डब्ल्यू की साउंड है व। क्यों? क्योंकि इससे बनता है वॉच। इससे बनता है वॉच। डब्ल्यू व वॉच। डब्ल्यू से विच, तो व के ऊपर में जो चांद है ना, वही साउंड आती है। इसके बाद एक्स। एक्स से साउंड आएगी क्स। एक्स से साउंड आएगी क्स क्स। क्यों? क्योंकि इससे बनेगा बॉक्स। इससे बनेगा ऑक्स। इससे बनेगा फॉक्स। तो सब में देखें, ये जो लास्ट में जो एक्स है उससे साउंड आ रही है क्स क्स क्स। उसके बाद है वाई। वाई से साउंड आती है य। वाई से साउंड आएगी य। क्यों? क्योंकि वाई से होता है याक। वाई से होता है याक। वाई से याक, तो देखें जो पहला अक्षर है उससे साउंड आ रही है य। य, और अंतिम लेटर है इंग्लिश का, वो है जेड। जेड, तो इससे साउंड आएगी ज। ज, जे से साउंड आ रही थी ज की, और जेड से साउंड आ रही है ज। इसी से बनता है जिब्रा। जिब्रा, जेड ज जिब्रा, जेड ज जिब्रा। ठीक है, तो ठीक है बच्चों, मुझे उम्मीद है आप इसको कई बार रिपीट करेंगे, रिवीजन करेंगे, तो आपको इंग्लिश अल्फ़ाबेट का फोनिक साउंड, जो जनरल फोनिक साउंड होता है, वो आपके दिमाग में बैठ जाएगा। इसके बाद आपको आगे जो अक्षर हैं या फिर शब्द हैं उनको पढ़ने में सुविधा होगी, और जब आप शब्द पढ़ने लग जाएंगे तो फिर आप सेंटेंस भी पढ़ने लगेंगे, और इस तरह धीरे धीरे आपका रीडिंग स्किल जो है वो अच्छा हो जाएगा। तो टीचर्स के लिए, पेरेंट्स के लिए, दोनों के लिए और स्टूडेंट्स के लिए, तीनों के लिए यह वीडियो जो है लाभकारी साबित होगा। यदि अच्छा लगता है तो इसे लोगों के बीच शेयर करें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।